ऐसा ज्ञान विचारै कोई, अजिहा ज्ञान कोई विरला गुरमुख विचारदा है, तिसते मुक्त परमगत होई रहाओ। उस सर्व सिरजनहार अते सर्व व्यापक प्रभु दी सिफ सलाह दी बरकत नाल मनुख नू विकारा तो कलासी प्राप्त हुंदी है अते सब तो उच्ची आत्मक अवस्था हासिल हुंदी है। दिन मैं रैन रैन मैं दिनियर उसन सीत बिद सोई, दिन दे चानन विच रात दा हनेरा लीन हो जांदा है, रात दे हनेरे विच सूरज दा चानन मुक जांदा है। यही हालत है गर्मी दी अते ठंड दी, कदे गर्मी है कदे ठंड, किते गर्मी है किते ठंड, यही सारी खेड उस प्रभु दी कुदरत दी है। ताकि गतमित अवर न जाने गुर बिन समझ न होई, ओ परमात्मा किहो जिहा है अते किन्ना वड्डा है, परमात्मा तो बिना होर कोई नहीं जानदा, गुरु तो बिना यह समझ नहीं आउंदी कि अकाल पुरख बेअंत है अते अगत है। पुरख मैं नार, नार मैं पुरखा, बुझो ब्रह्म ज्ञानी, हे परमात्मा नाल डूंगी सांझ रखण वाले, वेख अजरज खेड के मनुख दे वीरज तो इस्त्रियां पैदा हुंदियां हन अते इस्त्रियां तो मनुख जमदे हन। परमात्मा दी कुदरत दी कहानी बयान नहीं हो सकती, धुन मैं ध्यान ध्यान मैं जानिया गुरमुख अकथ कहानी। पर जेड़ा मनुख गुरु दे दसे राह ते तुरदा है वह प्रभु दी सिफसला दी बाणी विच अपनी सुरत जोड़दा है अते उस सुरत विच्चों परमात्मा नाल जान पछाण पा लैंदा है। मन मैं जोत जोत मैं मनुआ पंच मिले गुर पाई, उन्हां दे मन विच अकाल पुरख दी जोत प्रगट हो जांदी है, परमात्मा दी याद विच उन्हां दा मन सदा लीन रहिंदा है। उन्हां दे पंजे ज्ञान इंद्रे इको ईष्ट वाले हो के भटकणों हट जांदे हन। नानक तिन कै सद बलिहारी जिन एक शब्द लिव लाई, हे नानक आख मैं उन्हां गुरमुखां तों कुरबान जांदा हाँ जिन्हां ने एक परमात्मा दी सिफसला दी बाणी विच सुरती जोड़ी है। रामकली महला पहला। राग रामकली विच उचारण कीती होई ए धन गुरु नानक देव जी दी बाणी है। जा हर प्रभ कृपा तारी, पर लोक ला छड़नी कोई सौखी खेड़ नहीं, जदों हर प्रभु ने आप किसे जीव उत्ते मेहर कीती तां होमै विचों मारी, तदों ही जीव ने अपने अंदरों होमै दूर कीती। सो सेवक राम प्यारी, ओ दासी परमात्मा नूं चंगी लगन लग पई, जो गुर सबदी विचारी, जेड़ी जिंद दासी गुरु दे शब्द विच जुड़ के विचारवान हो गई अते अपने अंदरों होमे लोक लाज मार सकी। सो हर जन हर प्रभ पावै, परमात्मा दा ओ सेवक परमात्मा नूं प्यारा लगदा है। अहनस भगत करे दिन राती, लाज छोड़ हर के गुण गावै रहाओ। जो लोक लाज होमे छड़ के दिन रात हर वेले परमात्मा दी भगती करदा है आते परमात्मा दे गुण गांदा है। तुन वाजे अनहद कोरा, मेरे उत्ते गुरु ने मेहर कीती, मेरा मन गुरु दे शब्द विच जुड़िया, अंदर ऐसा आनंद बनिया मानो इक रस वज रहे, वाजिया दी गंभीर मिठी सुर सुनाई देन लग पई। मन मानिया हर रस मोरा, मेरा मन परमात्मा दी सिफसला दे स्वाद विच मगन हो गया है। गुरपूरै सच समाया, पूरे गुरु दे राही सदा थिर रहन वाला प्रभु मेरे मन विच रच गया है। गुर आद पुरख हर पाया, मैनू सब तो वड्डी हस्ती वाला सब दा मुढ सब विच व्यापक प्रभु मिल पिया है। सब नाद बेद गुरबाणी मन राता सारग पाणी, गुरु दी बाणी दे राही जिस मनुख दा मन परमात्मा दे प्यार विच रंगिया जांदा है उसनू जोगिया दे सिंजी आदिक सारे वाजे अते हिंदू मत दे वेद आदिक धर्म पुस्तक सब गुरु दी बाणी विच ही आ जांदे हन, भाव गुरबाणी दे टाकरे ते उसनू इना दी लोड़ नहीं रह जांदी।
तह तीर्थ वर्त तप सारे। जिस आत्मक अवस्था विच ओ पहुंचदा है उत्थे सारे तीर्थ इशनान सारे वर्त अते तप भी उसनू मिलिया बराबर हो जांदे हन। गुर मिलिया हर निस्तारे। जेड़ा मनुख गुरु नू मिल पैंदा है उसनू परमात्मा संसार समुंदर विचों पा लंघा लैंदा है। जह आप गया पो भागा। जिस हिरदे विचों आपा भाव दूर हो गया है उत्थों होर सब डर सहम भज गया। गुरचरणी सेवक लागा। ओ सेवक गुरु दे चरणा विच ही लीन हो गया। गुर सतगुर भरम चुकाया कहो नानक शबद मिलाया। हे नानक आख जिस मनुख नू गुरु ने अपने शब्द विच जोड़ लिया उसकी माया आदिक वल दी सारी भटकना गुरु ने दूर कर दिती। रामकली महला पहला। राग रामकली विच उचारण कीती हुई ए धन गुरु नानक देव जी की बाणी है। चादन भोजन मांगत भागै। पर जेड़ा जोगी अन वस्त्र ही मंगदा फिरदा है खुद्या दुष्ट जलै दुख आगै। इत्थे चंद्री भुख की अग विचों सड़दा रहिंदा है कोई आत्मक पूंजी तो बनांदा ही नहीं। इस वास्ते अगां परलोक विच भी दुख पांदा है। गुरमत नहीं लीनी दुरमत पत खोई। जिस जोगी ने गुरु की मत ना ली उसने भैड़ी मत्ते लग के अपनी इज्जत गवा ली। गुरमत भगत पावै जन कोई। कोई वड्डभागी मनुख गुरु की सिक्ख्या उत्ते तुर के परमात्मा की भगती का लाहा कटदा है। जोगी जुगत सहज कर वासै। असल जोगी की रहत बहत यह है कि वह अडोलता दे घर विच टिकिया रहिंदा है। उसका मन सदा शांत रहिंदा है। एक दृष्ट एको कर देखिया भिख्या पाए सबद तृप्तासै। रहाओ ओ समान निगाह नाल सब जीवां विच एक परमात्मा नूं ही रमिया होया वेखदा है। गुरु दे शब्द विच जुड़ के वह प्रेम पिछिया नाल अपनी आत्मक भुख मिटांदा है। अपने मन नूं तृष्णा वल्लों बचाई रखदा है। पंच बैल गड्डियां देह धारी। मनुखा शरीर मानो एक निक्का जिहा गड्डा है जिस नूं पंज ज्ञान इंद्रे बैल चला रहे हन। राम कला निभ है पत सारी। जिन्ना चिर इस विच सर्व व्यापक प्रभु की जोत सत्ता मौजूद है इसका सारा आदर बनिया रहिंदा है। धर टूटी गाडो सिर पार। जिवें जदों गड्डे का धुरा टुट जाता है तो गड्डा सिर भरने हो जाता है भाव निकारा हो जाता है। लकड़ी बिखर जरी मंझ पार। उस दियां लकड़ां खिलड़ जांदियां हन उस दे अंग वक्ख वक्ख हो जांदे हन। ओ अपने विचले लद्दे होए पार हेठ ही दब्या पिया गल सड़ जांदा है। तिवें जदों गुर शब्द की अगवाई तो बिना ज्ञान इंद्रे आप हुदरे हो जांदे हन मनुखा जीवन की पदरी चाल उल्ट पुलट हो जांदी है। सिमरन रूप धुरा टुट जांदा है आत्मक जीवन ढह पैंदा है आते अपने ही किते हुए कुकर्मा दे भार हेठ मनुखा जीवन की तबाही हो जाती है। जोगी इस भेत नूं समझन दी थां जोग मत दे जुगटां मुंदरा आदिक बाहरले चिन्ना विच ही टिक्या रहिंदा है। गुर का शब्द विचार जोगी। हे जोगी तू गुरु दे शब्द नूं समझ दुख सुख सम करना सोग ब्योगी। उस शब्द की अगवाई विच दुख सुख नूं निराशता भरे गम अते आसा भरे दुख नूं एक समान सहारन दी जाच सिख। भगत नाम गुर शब्द विचारी। गुरु दे शब्द विच जुड़ के प्रभु दे नाम नूं चित विच वसा। ए तेरा भंडारा बने ए तेरे आत्मा दी खुराक बने। अस्थिर कंध जपै निरंकारी। निरंकार दा नाम जप इस दी बरकत नाल ग्यार इंद्रे विकारा वल डोलनों बचे रहणगे। सहज जगोटा बंधन ते छूटा। जिस जोगी ने मन दी अडोलता नूं अपने लक नाल बलन वाला उन दा रस्सा बना लिया है ओ माया दे बंधन तो बच गया है। काम क्रोध गुरसब दी लूटा।
ਗੁਰੂ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਜੁੜ ਕੇ ਉਸਨੇ ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਆਦਿਕ ਨੂੰ ਵਸ ਵਿੱਚ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ। ਮਨ ਮੈਂ ਮੁੰਦਰਾ ਹਰ ਗੁਰ ਸਰਣਾ। ਜਿਹੜਾ ਜੋਗੀ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਸਰਣ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸਰਣ ਪਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਉਸਨੇ ਕੰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਮੁੰਦਰਾ ਪਾਉਣ ਦੀ ਥਾਂ ਮਨ ਵਿੱਚ ਮੁੰਦਰਾ ਪਾ ਲਈਆਂ ਹਨ, ਮਨ ਨੂੰ ਵਿਕਾਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਬਚਾ ਲਿਆ ਹੈ। ਨਾਨਕ ਰਾਮ ਭਗਤ ਜਨ ਤਰਣਾ। ਹੇ ਨਾਨਕ, ਸੰਸਾਰ ਸਮੁੰਦਰ ਦੇ ਵਿਕਾਰਾਂ ਦੇ ਹੜ੍ਹ ਵਿੱਚੋਂ ਉਹੀ ਮਨੁੱਖ ਪਾਰ ਲੰਘਦੇ ਹਨ ਜੋ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਭਗਤੀ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।